أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين. صدق الله العظيم. گزشتہ کل جو ہماری بات چل رہی تھی کہ اللہ رب العزت الگ الگ نشانیوں کے ذریعے انسانوں کو یقین دلا رہے ہیں. گزشتہ کل کشتی کے بارے میں اللہ کی جو طاقت ہے, قدرت ہے, وہ نشانی ہم نے سنی تھی. اب اسی سلسلے کو مثالوں کے ذریعے سمجھانے کے بعد بہت اچھی طریقے سے, بہت آسان طریقے سے مثالیں سمجھانے کے بعد بھی جب مشرکین اور کافرین رسولوں کی بات کو نہیں مانے, اور خاص کر مشرکین مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو نہیں مانے, تو اللہ تعالیٰ نے ان مشرکین کا حال بیان فرمایا کہ ان کا حال کیا ہے. میں نے جو تین آیتیں پڑھی ہیں اس کا ترجمہ تو پہلے یہ سن لیں کہ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اس چیز سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہے اور پیچھے ہیں, شاید تم پر رحم کیا جاوے, تو وہ اس کی پرواہ نہیں کرتے ہیں. اور جب بھی ان کے پاس ان کے پروردگار کی نشانیوں میں سے کوئی نشانی آتی ہے تو وہ اس سے منہ پھیر لیتے ہیں. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے تم کو جو کچھ عطا فرمایا ہے اس میں سے خرچ کرو, تو ایمان نہ لانے والے مسلمانوں سے کہتے ہیں کہ کیا ہم ان لوگوں کو کھلائیں جن کو کھلانا اللہ کو منظور ہوتا تو خود ہی کھلا دیتا, تم لوگ کھلی ہوئی گمراہی میں پڑے ہوئے ہو. دیکھو, انسان ہدایت پر دو طریقے سے آ سکتا ہے. ایک تو دلائل کو دیکھ کر کہ اسلام کو قبول کر لے, دلائل کو دیکھ کر. تو دلیلیں تو بہت ساری اللہ تعالیٰ نے بیان فرمائے. اور ایک ہے کہ احتیاطاً انسان بات کو مان لیتا ہے, احتیاطاً. مثال کے طور پر اعلان ہو کہ ہماری بستی میں فلاں بڑے جو آدمی ہیں وہ آنے والے, تو واضح لوگ تو وہ ہوں گے جن کو دعوت نامہ دیا جائے گا کہ آپ بھی فلاں تاریخ کو فلاں وقت پہ آ جانا, یہ ان کے پاس دلیل ہے دعوت نامہ. تو یہ لوگ تو دعوت نامہ دیکھ کر, یعنی دلیل کو دیکھ کر پہنچ جاتے ہیں. واضح لوگ وہ ہوتے ہیں جن کو باقاعدہ دعوت نامہ تو نہیں پہنچتا, لیکن ان کو جب یہ خبر پہنچتی ہے تو وہ بھی سوچتے ہیں کہ ہمیں بھی جانا چاہیے, سب لوگ جاتے ہیں تو فائدہ ہوگا ہمارا. تو احتیاطاً بھی لوگ آ جاتے ہیں. اب تک جو دلائل بیان کیے گئے تھے وہ کافی اور شافی اور وافی دلائل تھے, عقل مندوں کے لیے بہت کافی تھے, جس سے آدمی کو یقین پیدا ہو سکتا ہے کہ واقعتاً اللہ ہے اور مرنے کے بعد دوبارہ زندہ ہونا ہے. لیکن اگر کوئی آدمی ان دلیلوں کو مان کر نہ سہے, کم از کم عذاب سے بچنے کے واسطے بھی اگر ایمان لے آوے, تو بھی اس کے لیے فائدے کا سودا ہے کہ بس دلائل سے تو نہیں مانا لیکن عذاب کی باتیں سنی اور اگلی قوموں کے حالات دیکھے تو اللہ سے ڈر کر ایمان لے آیا, تو بھی اس کے لیے کیا ہے, نفع ہے. یہاں جو آیتیں اب بیان کی جائے گی, دلائل کل تک جو ہم نے آیتیں سنی وہ دلائل تھے, اب احتیاطی باتیں بھی بیان کی جا رہی ہے کہ چلو دلیلوں کو تم نے نہیں مانا, کم سے کم ان باتوں پر غور و فکر کر کے تو ایمان لے آؤ. ان کا حال اللہ رب العزت نے بیان فرمایا, وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّقُوا مَا بَيْنَ أَيْدِيكُمْ وَمَا خَلْفَكُمْ لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ. اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم اس چیز سے ڈرو جو تمہارے سامنے ہیں اور تمہارے پیچھے ہیں, شاید کہ تم پر رحم کیا جاوے. جب یہ بات ان سے کہی جاتی ہے تو ان کا ریئیکشن کیا ہوتا ہے؟ قرآن نے وہ جواب بیان نہیں فرمایا. ان کا ریئیکشن یہی ہوتا ہے کہ ان باتوں پر زیادہ دھیان نہیں دیتے, کوئی پرواہ نہیں کرتے, کوئی فکر نہیں کرتے.
बीमारियां भी दो तरह की होती है। एक बीमारी तो वो कि आदमी को पता ही नहीं होता कि मुझे बीमारी है, और एक बीमारी वो कि आदमी को पता होता है फिर भी एहतियात नहीं करता। तो ये ज्यादा बुरी बात है कि पता हो फिर भी एहतियात ना करे। इनके सामने दलाइल भी आ गई, सब बातें भी आ गई, फिर भी वो लोग कान नहीं धरते थे उन बातों। तो अल्लाह ताला ने उनका हाल बयान फरमाया कि इनका हाल ऐसा है कि जब उनसे डरने को कहा जाता है तो वो डरते नहीं हैं, इन बातों की कोई फिक्र और परवाह करते नहीं। माँ बहना ईदी को उन चीज़ों से डरो जो तुम्हारे सामने हैं, उसके अलग अलग तफसीरें हैं कि इससे कौन सी चीज़ें मुराद हैं। बाज़ उलमा फरमाते हैं कि सामने से मुराद दुनिया है, भाई दुनिया तो हमारे सामने, हम देख रहे हैं, उसमें जी रहे हैं। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि इन दुनियावी चीज़ों में उलझ मत जाइए, इससे डरते रहना, दुनियावी ख्वाहिशात से, शहवतों से दूर रहना, लेकिन वो उससे दूर नहीं रहते, बचते नहीं। वमा खल्फकुम, और जो तुम्हारे पीछे हैं उससे मुराद आखिरत है, यानी आखिरत पीछे आने वाली है, दुनिया के पीछे आखिरत आने वाली है, उसमें हर एक को अपने किए कराए का बदला मिलने वाला है। ये बात उनसे कही जाती है तो वो उसकी परवाह नहीं करते। हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा से इस आयत की तफसीर में नकल किया गया कि वो चीज़ें जो तुम्हारे आगे हैं उससे मुराद आखिरत है। पहला जो कॉल था उसमें तो दुनिया मुराद ली थी, लेकिन अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रदी अल्लाह ताला अन्हुमा फरमाते हैं कि आगे वाली चीज़ों से मुराद आखिरत है और पीछे वाली चीज़ों से मुराद दुनिया है। और ये भी सही है, क्योंकि जो दुनिया जा रही है वो पीछे छूट रही है, और आगे तो क्या आने वाली है, आखिरत आने वाली है। तो इससे आदमी को डरना चाहिए कि दुनिया जिसके पीछे मैं लगा हूँ और आखिरत को भूल गया हूँ, ये दुनिया एक न एक दिन मेरे हाथों से छूट जाएगी। असल ज़िंदगी आखिरत की है, जिसमें मुझे मेरे आमाल का हिसाब और किताब अल्लाह के सामने देना है। अल्लाह वाले जो होते थे वो आखिरत के मामलों में इतने ज़्यादा डरने वाले होते थे कि हमारी तो सोच भी वहाँ तक नहीं पहुँच सकती। हसन बसरी रहमतुल्लाहि अलैह बहुत बड़े अल्लाह के बुज़ुर्ग हैं, वली गुजरे हैं। उन्होंने एक मरतबा पीने के वास्ते पानी मांगा, उनकी खिदमत में फौरन शागिर्दों ने पानी हाजिर कर दिया। जैसे ही पानी सामने लाया गया, ये रोने लगे, कहा कि पानी ले जाओ यहाँ से, बहुत रोए बहुत रोए। जब जरा इफाका हुआ, शागिर्दों ने पूछा कि हजरत ये क्या बात है, आपने पानी मांगा, आपको पानी पेश किया गया, आप रोने लगे और पानी नहीं पिया। कहा कि मुझे जहन्नमियों की हालत याद आ गई, जहन्नमियों का अजाब याद आ गया। वो कैसे, कि आठवें पारे में सूरह आराफ में जहन्नमियों का हाल अल्लाह ने बयान फरमाया है, जब जन्नती जन्नत में चले जाएंगे, दोजख ही दोजख में जाएंगे, तो ये दोजख वाले जन्नतियों से कहेंगे, क्या कहेंगे, वनादा अस्हाबुन नार अस्हाबल जन्नति अन अफीदु अलैना मिनल माई औ मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, कि ये जन्नत वालों जो रोज़ी अल्लाह ने तुमको दी है, जो फल फ्रूट ने तुम खा रहे हो, थोड़ा हमको दो, और जो पीने की चीज़ें अल्लाह ने तुमको दी है हमको दो। जहन्नमी मांगेंगे जन्नत वालों से, قالوا ان الله حرمهما على الكافرين, उस वक्त जन्नती कहेंगे ये सब खाने पीने और मज़े की चीज़ें अल्लाह ताला ने काफिरों के लिए हराम कर दी है। तो हसन बसरी इस बात पर रो रहे हैं कि जहन्नमियों को जब वो खाना और पानी मांगेंगे तो नहीं दिया जाएगा, और हम तो यहाँ दुनिया में जो मांगते हैं, जो चाहते हैं, फौरन हाजिर हो जाता है। तो जहन्नमियों की हालत को देख कर रो रहे हैं, या आखिरत की फिक्र। कुरान हमको भी दावत दे रहा है, सिर्फ मुशरिकी ने मक्का के लिए नहीं है, हमारे लिए भी है, कि दुनिया के दावपेच छोड़कर आखिरत की फिक्र करो। आखिरत आने वाली है, वहाँ किसी की ज़ुबान दराजी या किसी की होशियारी कोई काम और कोई मायने नहीं रखेगी। दूध का दूध, पानी का पानी अल्लाह के सामने हो जाए, उससे डरो। यही हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह, आखिरत की फिक्र कितनी थी। ये मुहद्दिस भी थे, हदीसें पढ़ाते थे। एक हदीस आई कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि वो आदमी जिसको जहन्नम में सबसे आखिर में जहन्नम से निकाला जाएगा, बिल्कुल कोयले की तरह जलकर राख जैसा हो गया होगा, उसको फिर नहरे हयात में गोता दिया जाएगा, डुबकी लगवाई जाएगी, तो फिर वो तरोताज़ा होकर ज़िंदा हो जाएगा,
फिर उसको जन्नत में दाखिल किया जाएगा। हसन बसरी रहमतुल्लाह अलैह ने यह हदीस पढ़ाई और फिर कहने लगे एक काश के वो आदमी मैं ही हूँ, एक काश के वो आदमी कौन सा आदमी जिसको जहन्नम से सबसे आखिर में निकाला जाएगा। हसन बसरी कहते हैं कि काश वो आदमी मैं ही हूँ। हमारा जहन पहुँचता है कि ऐसा क्यों कहा होगा, हम चाहते हैं कि सबसे आखिर में जहन्नम से निकले, बस हमारा तो यही हाल है कि अमल कुछ भी करे बाकी जन्नत में तो सबसे पहले। हसन बसरी ने इसलिए कहा कि काश के वो आदमी मैं ही हूँ कि उस आदमी के निकलने का तो अल्लाह ने वादा फरमाया है कि वो आखिर में तो आखिर में लेकिन जहन्नम में से तो निकलेगा। हसन बसरी ये कहना चाहते हैं कि कम से कम मैं वो आदमी हूँ तो आखिर में तो मेरे लिए वादा है कि निकाल कर जन्नत में पहुँचाया जाऊँगा, वरना क्या पता कि हमारा ईमान भी सलामत रहता है कि नहीं रहता है और फिर हमेशा की जहन्नम होती है कि क्या होता। इसलिए हसन बसरी कह रहे हैं कि काश वो आदमी मैं हूँ कि कम से कम आखिर में निकालने का तो अल्लाह ने वादा किया है। ये उनके आखिरत की फिक्र का आलम है, उसके मुकाबले में हम कहाँ हैं अपना अंदाज़ा खुद लगा लें। इसमें मैं भी शामिल हूँ और हर बात में मुझे भी साथ में लेकर चले हम। आगे एक बात और, ये जो आया इत्तकू मा बैन अईदीकुम ममा खल्फकुम, उन चीज़ों से डरो जो तुम्हारे आगे हैं और पीछे हैं, उसकी एक दूसरी तफसीर, दो तो मैं बयान कर चुका, तीसरा कौल बाज़ उलमा फरमाते हैं कि आगे से मुराद अगली कौमों पर जो अजाब आया वो है, कि अल्लाह ताला इस आयत के ज़रिए मुशरिकीन मक्का को कह रहे हैं कि तुमसे पहले कई कौमें आई और नाफरमानियों की वजह से हलाक कर दी गई, उससे डरो कहीं ऐसा ना हो कि वही अमल तुम भी कर रहे हो तो जो अंजाम उनका हुआ वो तुम्हारा भी हो, कहीं ऐसा ना हो, इससे डरो। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ये बताना चाहते। और अगलों के जो किस्से कुरान करीम ने और हदीसों में बयान किए हैं वो सिर्फ मज़े लेने के लिए नहीं है, सबक हासिल करने के लिए, सबक हासिल करने के लिए। फिरौन और मूसा अलैहिस्सलाम का किस्सा कुरान ने कई जगहों पर बयान किया और तफसील से बयान किया, सिर्फ मज़े लेने के लिए नहीं। इबरत हासिल करो कि जो काम उन्होंने किए जिसकी वजह से वो हलाक हो गए, वो काम हम ना करें कि हमारी भी हलाकत हो जाए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, हदीस है, अस्सईदु मौईज़ा लिगैरिही, नेक वक्त आदमी वो है जो दूसरों को देखकर इबरत हासिल करे। नेक वक्त आदमी वो है जो दूसरों को देखकर क्या करें, इबरत हासिल करें। भाई एक चोर है, चोरी करते हुए पकड़ा गया, अब इस्लामी हुकूमत हो तो उसका हाथ काटा जाएगा, उसका हाथ कटता हुआ देखकर दूसरा चोर इबरत पकड़ ले तो वो अपने आप को बचा लेगा, इबरत हासिल करे कि देखो चोरी की वजह से इसका हाथ कट रहा है, अगर मैंने चोरी की आदत नहीं छोड़ी तो कल मेरी भी बाड़ी आ सकती है। अगर नसीहत हासिल करे तो ये अपने आप को नुकसान से बचा सकता है, लेकिन हाथ कटते हुए देखकर भी चोरी से ना रुके तो एक ना एक दिन उसकी बारी आकर रहेगी। याद रखना अल्लाह रब्बुल इज्जत ढील देते हैं, अल्लाह रब्बुल इज्जत ढील देते हम हिल हम रुवैदा। अल्लाह ताला नबी से कहते हैं कि आप भी छोड़ो, मैं भी थोड़ी मुद्दत छोड़े देता हूँ, लेकिन जब पकड़ते हैं फिर माफ़ी तलाफी नहीं होती। याद रखना जब अल्लाह की पकड़ आती है ना फिर कोई चांस नहीं रहता। गुनहगार को गुनाहों में इतना ढील देते हैं फिर वो इतना आगे बढ़ता है, इतना आगे बढ़ता कि फिर खुद आप गुनहगार को पूछेंगे नहीं तो अभी उसके पास कोई उज्र नहीं होगा, वो खुद कबूल करेगा कि हाँ मैं बहुत बड़ा गुनहगार, मैंने ऐसे काम किए, इकरार के सिवा कोई और चारा नहीं होगा, फिर कोई तावील उसके पास नहीं बचेगी। ढील अल्लाह ताला एकदम नहीं पकड़ते हैं। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में एक आदमी पकड़ा गया कि ये चोरी करता है, चोरी साबित हो गई, हजरत उमर ने हुक्म फरमाया कि इसके हाथ काटो। वो आदमी हजरत उमर के सामने रोने लगा, कहा हजरत हजरत मुझे जाने दो, जिंदगी में पहली बार मैंने चोरी की, पहली बार चोरी की। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि तू झूठ बोलता है, मेरा रब ऐसा नहीं है कि पहले ही गुनाह में किसी को जलील और रुसवा कर दे। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने फरमाया, किताबों में लिखा है, अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाह अलैह के बयानात में लिखा है
हजरत उमर ने फरमाया कि तू झूठ बोलता है, मेरा रब ऐसा नहीं है कि एक ही गुनाह में किसी को जलील कर दे। फिर जब तहकीक की गई तो पता चला कि ये तो पैदाइशी चोर है, इसका तो काम ही चोरी का नहीं। हाँ, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत एक ही मर्तबा कोई आदमी गुनाह करे तो उसको पकड़ते नहीं है। इसका मतलब ये भी नहीं कि गुनाहों की छूट दी जाती है, जैसी जिसकी कैटेगरी होती है उसके मुताबिक अल्लाह ताला को उसके साथ मामला होता है। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि नेकबख्त आदमी वो है, अकलमंद आदमी वो है जो दूसरों को देख कर इबरत हासिल करे। तो अल्लाह ताला मुशरिकीन मक्का से कह रहे हैं कि आप भी अगली कौमों के हालात को देखो और पढ़ो और फिर इबरत हासिल करो, उनका जो अंजाम हुआ बदआमालियों की वजह से, कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा भी वही अंजाम होवे। और एक तफसीर ये भी है कि आगे आने वाली चीज़ यानी कयामत से डरो। कयामत भी बड़ी ख़तरनाक चीज़ है, ये भी डरने की चीज़ है, उसकी भी बहुत सारी अलामतें कुरान और हदीस में बयान की गई है। उलमा फरमाते हैं कि कयामत की जो अलामतें हैं, निशानियाँ हैं, वो दो तरह की हैं, बड़ी निशानियाँ और छोटी निशानियाँ। बड़ी निशानियाँ ये तो अल्लाह की तरफ से ही होगी, जैसे ज़मीन से जानवर का निकलना जो आदमी से बात करेगा, इंसानों से बातें करेगा, दज्जाल का निकलना, मगरिब की तरफ से सूरज का तुलू होना, ये बड़ी निशानियाँ, ये तो अल्लाह की तरफ से ही होगी। लेकिन छोटी जो निशानियाँ हैं वो इंसान के नफ्स की तरफ से वजूद में आएगी। नफ्स, हदीसों में क्या आया है कि कयामत से पहले कत्लो गारत गिरी बढ़ जाएगी, चोरी बढ़ जाएगी, जीनाकारी आम हो जाएगी, सूद आम हो जाएगा। ये किसकी वजह से होता है? नफ्सानियत की वजह से, नफ्स की वजह से होता है। तो कयामत की छोटी निशानियाँ ये तो नफ्स की बिना पर वजूद में आएगी, और बड़ी निशानियाँ अल्लाह की तरफ से वजूद में आएगी। तो इन चीज़ों को सामने रखकर अल्लाह से डरो, ये मुशरिकीन मक्का से खिताब है और हमको भी खिताब है और रहती दुनिया तक के लोगों के लिए खिताब है। लअल्लकुम तुरहमून, अगर तुम डर गए और अल्लाह पर उसके रसूलों पर ईमान ले आए तो तुम पर रहम किया जाएगा और तुमको जन्नत की नेमतों में पहुँचा दिया जाएगा। ये बात एक आयत पूरी हुई। आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा ताअतीहिम मिन आयतिम मिन आयाति रब्बिहिम इल्ला कानू अन्हा मुरिदीन, इतना कुछ समझाया लेकिन इन लोगों पर कोई असर पड़ा, इनकी आदत बन गई है जिद और हददर्मी कि हर आने वाली निशानी को वो ठुकराते थे। आदत बन जाती है फिर आदमी सच बात को और हक बात को कबूल नहीं करता। अल्लाह ताला फरमाते हैं वमा ताअतीहिम मिन आयतिम मिन आयाति रब्बिहिम, कि जब भी इनके पास उनके रब की तरफ से कोई निशानी आई इल्ला कानू अन्हा मुरिदीन, इन्होंने तो उन निशानियों से एराज ही किया, उन निशानियों को उन्होंने माना। डरना चाहिए थी निशानियों को देखकर लेकिन नहीं डरे। क्यों नहीं डरे? क्योंकि उनकी तरफ की तरफ से जब भी आयत आई वो एराज ही करते रहे, क्योंकि एराज करना और इनकार करना इनकी आदत बन गई थी। जिनकी आदत बन जाती है एराज करना, इनकार करना, तो ऐसे लोगों ने तो रसूलों को भी झुठलाया, नबियों का भी इनकार किया है, उससे आगे बढ़कर खुद अल्लाह का भी इनकार किया है। जिनकी फितरत में ये जिद होती है, इनाद होता है, सरकशी होती है, उनकी तो यही आदत रही। साहिब रूहुल बयान ने एक बात लिखी है इसके अंदर, रूहुल बयान ये तफसीर की किताब है अरबी में, उसमें ये बात लिखी है कि बड़ी बेइंसाफी होगी ये बात कि मुसलमान ईमान वाले रसूलों की बात को तो माने, रसूल की बात को तो, लेकिन ये उलमा जो रसूलों के वारिस हैं उनकी बातों को नहीं मानते। हालांकि उलमा बात करते हैं वही रसूल वाली अल्लाह वाली बात ही है।
साहिब रूहुल बयान ने बयान फरमाया, लिखा है, लिखा हुआ मौजूद है। बड़ी बेइंसाफी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो बताया उसको तो मानते हैं, लेकिन उलमा जो बताते हैं उसको नहीं मानते। आज भी दुनिया में बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उलमा की और बड़े बड़े बुजुर्ग बल्कि सहाबाए किराम की बात को भी मानने के लिए तैयार नहीं, ऐसे भी फिरके दुनिया में मौजूद है, आज भी मौजूद है। ताबीन, बड़े बड़े इमाम, इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी, इमाम मालिक, इमाम अहमद इब्नु हम्बल, उनको भी नहीं मानते। कहते हैं कि जब अल्लाह ने हमें दिमाग दिया है, कुरान और हदीस हम समझ सकते हैं, फिर दूसरों को मानने की क्या ज़रूरत है। गैर मुकल्लिदीन जिसको कहते हैं, आजकल उनसे बहुत ज़्यादा खराबियाँ दुनिया में फैली हुई। अच्छा खासा भोला भाला इंसान इनकी जाल में ऐसा फंस जाता है, पहले जो इमाम अबू हनीफा को मानने वाला था वो भी फिर दायरे से बाहर निकल जाता है, चारों इमामों के मानने वाले दायरे से बाहर निकल जाते हैं। और इतनी छूत छात, एक बात है कि भाई अल्लाह ने अपने नबी को दीन समझाया, नबी ने अपने सहाबा को समझाया, सहाबा किराम ने ताबीन को समझाया, और ये इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी ताबीन में से तो है, और कौन है? ताबीन ने तबे ताबीन को समझाया। तो ये जो डायरेक्ट सीना दर सीना चला है वो ज़्यादा अच्छी तरह समझेंगे, या ये 15वीं सदी में पैदा होने वाले गैर मुकल्लिदीन ज़्यादा समझेंगे दीन को? तो कहते हैं कि हमें इमाम अबू हनीफा, इमाम शाफी को मानने की क्या ज़रूरत है, हम तो डायरेक्ट कुरान और हदीस से साबित करते हैं मसले मसाइल। मेरा भी उनसे वास्ता पड़ा था मोबाइल के जरिए चंद मसाइल में, ये रमज़ान में भी पड़ा। मैंने एक क्लिप बनाई कि भाई किसी के पास थोड़ा सोना है थोड़ा चांदी है तो दोनों की कीमत मिलाकर देखेंगे, अगर चांदी का निसाब बन जाता है तो ज़कात वाजिब हो जाए। ये क्लिप किसी ने वहाँ भेजी, उन्होंने कहा कि ये मुफ्ती झूठ बोल रहा है, सोना और चांदी थोड़ा थोड़ा हो दोनों को मिलाया नहीं जाएगा। सुना गई बात, फिर लंबी चौड़ी बहस होती है, आगे भी हुई थी, फिर आखिर में वो कहाँ पहुँचते हैं, गाली गलौज पर पहुँच जाते। मैंने भी उनसे कहा था कि अगर आप कहते हैं कि हर मसला हम कुरान से साबित करते हैं और हदीस से साबित करते हैं तो चलो बताओ भैंस की कुर्बानी जायज़ है कि नहीं, किसी हदीस से बता दो या कुरान में बता दो कि भैंस की कुर्बानी करना जायज़ है। किसी हदीस में नहीं, हदीस में गाय का है, बकरी का है, ऊँट का है, लेकिन भैंस का जिक्र नहीं। फिर गाड़ी फंसी तो फिर अखीर में बहुत लंबी चौड़ी गालियाँ भी दी मुझे मोबाइल पर। ये ऐसे लोग हैं जो उलमा की बातों को मानते हैं। साहिब रूहुल बयान फरमाते हैं कि बड़ी बेइंसाफी की बात है कि आदमी रसूल की बात को माने और रसूल के जो वरसा है उलमा उनकी बात को ना माने। बहरहाल अल्लाह ताला उनकी आदत बयान फरमाते हैं कि इनकी तो रगे रग में इनाद और ज़िद और हददर्मी बड़ी हुई है, बड़ी से बड़ी निशानियों को भी देखते हैं लेकिन ज़र्रा बराबर कोई सबक और इबरत हासिल करते नहीं। आगे फरमाया वइदा क़ील लहुम अनफिकू मिम्मा रज़क़कुमुल्लाह, जब उनसे कहा जाता है कि अल्लाह ने तुमको जो मालो दौलत दी है उसमें से थोड़ा बहुत गरीबों को दो, खर्च करो। क़ाल अल्लज़ीना कफ़रू, तो काफिर लोग कहते हैं मुसलमानों से अनुत्रीमु मल्लम यशाउल्लाह अतामा, क्या हम ऐसों को खिलावें जिसको अगर अल्लाह चाहता तो खिलाता, जब अल्लाह ने नहीं खिलाया गरीबों को तो हम क्यों खिलाएं। इन अंतुम इल्ला फी दलालिन मुबीन, ये उल्टे मुसलमानों को कहते रहे कि तुम लोग तो बेवकूफ हो, गुमराही में डूब रहे हो। जब उनसे कहा जाता कि अल्लाह ने तुमको जो मालो दौलत दी है गरीबों को दो, उनकी मदद करो, तो ये क्या कहते हैं कि तुम मुसलमान यूँ कहते हैं कि पूरी दुनिया को अल्लाह खिलाता और पिलाता है, जब अल्लाह ने इनको खिलाया और पिलाया नहीं और भूखा रखा तो फिर हम क्यों देवे इनको। देखो कैसी कैसी दलीलें पकड़ते हैं, कैसी कैसी बातें लेकर आते हैं। एक रिवायत लिखी है कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु गरीब मुसलमानों की बहुत फिक्र करते थे, बहुत मदद करते थे, उनका बहुत ख्याल रखते थे। अबू जहल से एक मरतबा मुलाकात हो गई, अबू जहल ने खड़े रख कर पूछा कि रुको तुम ये मानते हो, अबू जहल पूछ रहा है तुम्हारा अकीदा तुम्हारा मानना ये है कि अल्लाह ताला अगर चाहता तो इन गरीबों को भी खिलाता। अबू बकर ने कहा कि जी बिल्कुल, अल्लाह चाहता तो इनको भी खिलाता और वो हर एक को खिलाने पर कादिर, और खिलाता ही है भाई। अल्लाह ताला खिलाता है दो तरीके से, किसी को डायरेक्ट, किसी को इनडायरेक्ट। किसी को अल्लाह डायरेक्ट रोज़ी देता है, किसी को किसी के वास्ते से देता है,
अबू बकर ने यही समझाया कि अल्लाह ताला ने मालदारों को रोज़ी दी है, दौलत दी है, और मालदारों को हुक्म दिया कि तुम मेरे गरीब बंदों को खिलाओ, तो अल्लाह ही तो खिला रहा है। तो अबू जहल पूछता है कि तुम ये कह रहे हो कि अल्लाह चाहता तो इनको खिलाता। तो अबू बकर ने कहा कि हाँ। तो फिर अबू जहल ने पूछा कि खिलाता क्यों नहीं अल्लाह, फिर उनको क्यों भूखे मार रहा है? अबू जहल ने पूछा। अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला ने जवाब दिया कि बात असल ये है कि अल्लाह दो तरीके से आजमाता है, देकर और लेकर। मालदारों को देकर आजमाया, उनको हुक्म दिया कि मेरे दिए हुए पर शुक्र अदा करो और गरीबों की मदद करो, और गरीबों को हुक्म दिया कि तुम सब्र से काम लो, अल्लाह ताला चाहे। तो फिर अबू जहल कहने लगा कि अजीब बात है, तुम्हारे कहने का मतलब तो ये है कि अल्लाह चाहता तो इनको खिलाता, लेकिन अल्लाह नहीं खिलाता, तुम खिला रहे हो, गोया कि तुम खुदा बने बैठे हो। क्या क्या दलीलें निकाल कर लाते हो देखो। अब अगर हम इन गरीबों को खिला रहे तो हम भी खुदा बन जाओ, इसलिए हमको खुदा नहीं बनना, हम नहीं देंगे। लो बताओ क्या दलीलें देख अल्लाह। भाई तुम कहते हो अल्लाह रोजी देता है, अब हम भी अगर देने वाले बन जावे तो हमने और अल्लाह में फर्क क्या है? हमको अल्लाह नहीं बनना, हम नहीं देंगे। भाई ना देना हो तो लाखों बहाने, ये उनकी आदत है। इन अंतुम इल्ला फी दलालिन मुबीन। और आगे ये मुशरिकीन ईमान वालों से कहते रहे कि तुम लोग कैसे गुमराह हो यार। एक तरफ अल्लाह देता है यूं कहते हो, दूसरी तरफ कहते हो कि हम देवे, ये कैसी गोल गोल बातें करते हो, ऐसा कहते। ये उनकी गुमराही। इन अंतुम इल्ला फी दलालिन मुबीन। एक मतलब उलमा ने ये भी फरमाया कि ये जो है इन अंतुम इल्ला फी दलालिन मुबीन, ये नबियों ने या अल्लाह ने उनसे कहा कि तुम गुमराही में हो, मुसलमान गुमराही में नहीं है, तुम गुमराही में। ये तो अल्लाह ने दुनिया का निज़ाम बराबर चलता रहे इसलिए किसी को मालदार बनाया, किसी को गरीब बनाया। अभी सब मालदार होते तो सुबह में कचरा कौन ले जाता बताओ? चलो कचरा लेने कौन आता हमारे घर पर? आता कोई? इफ्तारी का बचा हुआ सुबह में सब थैली भर भर के फिर डालने जाते कि नहीं खुद? कौन किसका काम करता? सब मालदार होते तो निज़ाम कैसे चलता दुनिया? इसलिए अल्लाह ने बाजों को बाजों का मोहताज बनाया। गरीब मोहताज है मालदार का, तो मालदार भी मोहताज है गरीब का। भाई मालिक है और मजदूर है, तो जहाँ मजदूर को मालिक की ज़रूरत है कि वो पैसे देवे और इसका गुजरान चले, वहाँ मालिक को भी तो ज़रूरत है कि ये मजदूरी करे। अगर ये मजदूरी ना करता तो मालिक का काम कैसे चलता, दुकानें कैसे चलती, फैक्ट्रियाँ कैसे चलती? हर एक को अल्लाह ताला ने एक दूसरे का मोहताज बनाया, और ऐसा न होता तो दुनिया में फसाद हो जाता, आदमी कहीं का न रहता, हर काम खुद करना पड़ता। इसमें भी अल्लाह रब्बुल इज्जत की नियामतें और रहमतें हैं हम पर कि अल्लाह ने किसी को मालदार बनाया, किसी को गरीब बनाया। लेकिन ये बात मुशरिकी ने मक्का के दिमाग में नहीं आई। साहिब रूहुल बयान ने एक रिवायत नकल की है जिसके अल्फाज ये हैं, लव शाह अल्लाह लजअलकुम अग्निया वला फकीर फीकुम। अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको मालदार बना देता, तुम में कोई गरीब नहीं रहता। वलव शाह लजअलकुम फुकरा ला गनिया फीकुम। और अगर अल्लाह चाहता तो तुम सबको गरीब बना देता, कोई मालदार नहीं रहता, सरखा बना देता सबको। लाकिन नहु इब्तला बादकुम बिबादिन। लेकिन अल्लाह ने बाज को बाज के जरिए आजमाया है ताकि अल्लाह ताला देखें कि मालदार गरीबों से कैसा सलूक करते हैं और गरीब लोग कितना सब्र करते हैं। ये तो अल्लाह का सिस्टम है। लेकिन इतना सब कुछ समझाने के बावजूद भी इनकी समझ में आता नहीं था, क्योंकि ख़त्म अल्लाह अला कुलूबिहिम, अल्लाह ताला ने उनके दिलों पर मुहर लगा दी थी कि अब हक बात वो समझ पाते नहीं। वो अला समिहिम, उनके कान पर भी मुहर लग गई थी कि हक बात अंदर जाती नहीं थी। वो अला अबसारिहिम गिशावा, और उनके आँखों पर पर्दा पड़ा हुआ था इसलिए उनको हकीकत समझ में आती नहीं थी। बहरहाल ये उनकी हददर्मी और जिद जो थी अल्लाह ताला ने वो बयान फरमाई कि जब खर्च करने को कहा जाता है तो ऐसी ऐसी उल्टी सीधी दलीलें सामने पेश करते हैं। इस आयत में देखो, दीन जो है ना, हमारा दीन, उसका पूरा खुलासा दो चीज़ों में है। पूरे कुरान में भी दो चीज़ें मिलेगी, पूरे दीन में दो चीज़ें आपको मिलेगी। अत-ताज़ीमु ली अम्रिल्लाह, ये पहली चीज़, अल्लाह के हुक्म की ताज़ीम।
भाई आदमी नमाज पढ़ता है अल्लाह का हुक्म है नमाज पढ़ने का, तो अल्लाह के हुक्म की ताजिम में नमाज पढ़ता है। रोज़ा रखना अल्लाह का हुक्म है, आदमी रोज़ा रखता है अल्लाह के हुक्म की ताजिम में। हज अल्लाह का हुक्म है, आदमी हज करता है अल्लाह के हुक्म की ताजिम। तो दीन का एक पहलू है अताज़ीमु लिअम्रिल्लाह, अल्लाह के हुक्म की ताजिम, और दूसरा पहलू है वशफ़क़तु अला खल्किल्लाह, अल्लाह की मखलूक पर मेहरबानी और रहम। ये ज़कात का हुक्म है, ये क्या है? अल्लाह की मखलूक पर मेहरबानी है। सदक़े वगैरह का जो हुक्म है और उसकी जो फजीलतें हैं वो क्यों हैं? अल्लाह की मखलूक पर मेहरबानी का ये सिलसिला है। तो दीन में दो चीज़ें बुनियादी हैं, लेकिन इन मुशरिकीन ने मक्का में तो दो में से एक भी चीज़ नहीं थी। अल्लाह के हुक्म की ताज़ीम भी नहीं थी, अगर ताज़ीम होती तो रसूलों की बात को मानकर ईमान ले आते। और मखलूक पर शफकत भी नहीं थी, अगर शफकत होती तो अल्लाह ने हुक्म दिया कि खर्च करो तो बग़ैर चूँ और चीरा के खर्च करना शुरू कर देते, लेकिन उन्होंने ऐसा किया। तो अल्लाह ताला ने उनकी हालत को बयान फरमाया कि इनमें तो दो में से कोई भी सिफत पाई जाती नहीं है, ये वो लोग हैं जो गुमराही में मुब्तला हैं, और उनके सीनों पर, उनके कानों पर और उनके दिलों पर अल्लाह की तरफ से मुहर लग गई है, अब हक बातें उनको समझ में आने वाली नहीं हैं। हमारे लिए सबक और खुलासा ये है कि हम तो हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करें कि अल्लाह ने हमारे दिलों पर मुहर नहीं लगाई है, हक बातें हम सुनते हैं, हमारे दिमाग में वो समझ में भी आती है, दिल में वो बात उतरती भी है, और अल्लाह की तौफीक से छोटा मोटा अमल भी उस पर हो जाता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम के ईमान को सही सालिम रखे। दुरुस्त हजरत उमर का चोर वाला, वो तो कह दिया ना, चोर जो आया था वो तो बाद में काटे गए उसके हाथ, तो वो यही किस्सा यही है कि चोर पकड़ा गया तो वो रोने लगा और कहने लगा कि मैंने ज़िंदगी में पहली मर्तबा चोरी की है, मुझे छोड़ दो। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु फरमाए कि तू झूठा है, मेरा रब ऐसा नहीं कि एक ही गुनाह में किसी को ऐसा जलील कर दे। फिर तहकीक की गई तो पता चला कि पैदाइशी चोर है, सुना गई बात, तो फिर उसके हाथ तो काटे गए। ठीक है, दुरुस्त है। بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين اللهم أنت مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير إنك على كل شيء قدير ربنا لا أحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الفقر وقنا عذاب الدين واحشرنا يوم القيامة مع المتقين مع الأبرار ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا